नमस्कार दोस्तों, मैं किरण आप सभी का अपने चैनल क्रेडल ऑफ जॉय में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे गुलगुले बनाने की रेसिपी शेयर करूँगी। गुलगुले काफ़ी अच्छा स्नैक्स है। अगर कभी भी किसी का मीठा खाने का मन करता है तो यह बहुत जल्दी तैयार होने वाला है और यह आटे से बनता है, इसीलिए कोई नुकसान भी नहीं है। अगर आपको इंस्टेंट खाना है तो ये बहुत अच्छा इंस्टेंट आपका स्नैक्स है। इसे आप आइए बनाना सीखते हैं। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगता है, आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, लाइक का बटन दबाइए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। गुलगुले बनाने के लिए आपको जिन चीज़ों की आवश्यकता है वे हैं आटा 1 कप, चीनी आधा कप, सौंफ 1 टीस्पून, इलायची पाउडर करीब हाफ टी स्पून, 2 से 3 इलायची का पाउडर ले लीजिए, अच्छे से पीस लीजिए। और ये है कोकोनट पाउडर, हमारा नारियल का बुरादा। अगर आप ये डालना चाहती हैं तो ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। और सौंफ डालने से इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, इसीलिए मैंने ये लिया है। और तेल तलने के लिए, पानी हमको ये बैटर बनाने के लिए। अब आप आटा और चीनी का बैटर बना लीजिए। ये देखिए मैंने पानी की सहायता से इसको बना लिया। ये इतना ही गाढ़ा रखना है और ध्यान रखना है कि इसमें गुठली ना पड़े, मतलब इसमें गांठें ना रह जाएं। तो इसको खूब अच्छी तरह से मिलाना है। और अच्छा यही है कि अगर आप गुलगुले बनाना चाहते हैं तो इसको थोड़ी देर पहले, मतलब जैसे आप काम करना चाह रहे हैं तो आटा और चीनी घोल के पहले रख लीजिए। उसके बाद अपना सब चीज़ अरेंज कीजिए और फिर तब तक ये थोड़ा सा हमारा जो गुलगुले बनाने के लिए ये है, थोड़ा अच्छा गुलगुले बनेंगे, इससे फूल जाता है। और फिर हम इसमें मिक्स करेंगे सौंफ, इलायची पाउडर और नारियल का पाउडर। नारियल पाउडर डालने से काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है इसमें गुलगुले में। तो इसको अच्छी प्रकार से मिला लीजिए। इसमें देखिए चीनी अब नहीं रही है क्योंकि मैंने 10 मिनट पहले इसको भिगा दिया था। ये देखिए, इसको खूब अच्छी प्रकार से हिलाइए, मिला लीजिए। अब हमारा गुलगुले बनाने का बैटर तैयार है। तो आइए अब चलिए अच्छे अच्छे बढ़िया गुलगुले बनाए जाएं। गुलगुले बनाने के लिए ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान देने वाली है कि जो आपका बैटर है वो काफ़ी अच्छे से आप फेंट चुकी हो, उसको अच्छे से मिला चुकी हो। और आप ऐसे पानी से, जब उसमें पानी डाल देती हैं, मिला देती हैं, उसको अच्छे से प्रकार से घोल लीजिए और एक बार खूब अच्छे प्रकार से इसको चला लीजिए। काफ़ी थोड़ा सा टाइम लगेगा, ज़रा सा, ज़्यादा नहीं। इसको थोड़ा अच्छी प्रकार से मिला लीजिए तो आपके गुलगुले काफ़ी फूले हुए और नरम नरम अच्छे गुलगुले बनेंगे। और इसी में अगर आप थोड़ा सूजी मिला लेंगे तो कुरकुरे गुलगुले रहेंगे, जिसको आप ताज़ा ताज़ा खाइएगा तो खूब मज़ा आएगा। लेकिन मैंने यहाँ पे केवल आटा के गुलगुले मैं बना रही हूँ, तो वही बता रही हूँ। ये भी काफ़ी अच्छे टेस्टी लगते हैं। गुलगुले अक्सर हम पूजा में भी बनाते हैं। अब एक कढ़ाई में आप तेल गरम करने के लिए रख लीजिए। ये देखिए मैंने तेल रख दिया है। जहाँ तेल का बात आया है तो मैं एक बात बताऊंगी कि अगर आप तेल छानने के लिए ले रही हैं तो बहुत ज़्यादा तेल पूरा कढ़ाई में मत भर लीजिए, क्योंकि तेल जलने से उसके कुछ विटामिन वगैरह नष्ट हो जाते हैं। फिर जला हुआ तेल हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। इसीलिए आपको जितना तेल का आवश्यकता है आप उतना लीजिए। तेल गर्म हो चुका है, ये कैसे पता चलेगा? ये जरा सा हम इसमें डालेंगे। ये देखिए गर्म हो गया अच्छी तरह से। अब आप इसमें अपना ये बैटर डाल सकती हैं। इसको आप चम्मच की सहायता से डालिए, चाहे हाथ की सहायता से डालिए, ये आपके ऊपर है। ये देखिए, आंच मीडियम और लो के बीच में रखिए, ज़्यादा तेज मत करिएगा, नहीं तो गुलगुले आपके कच्चे रह जाएंगे अंदर से। जितना आपका तेल है आप उसमें उतना डालिए। रसोई में काम करते हुए अगर हम कुछ चीज़ों का ध्यान रखें तो हमारा स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा रहेगा। जैसे हमें बहुत ज़्यादा जला हुआ तेल बार बार यूज़ नहीं करना पड़ेगा। अगर हम कम तेल लेंगे तो हमारी चीज़ भी छना जाएगी और तेल भी नष्ट नहीं होगा। ये हमने लिया है। अभी इसको थोड़ा होने दीजिए,
फिर हम इसको पलटेंगे। ये देखिए गुलगुले हमारे एक तरफ से लाल हो गए हैं, हमने इन्हें पलट दिया है। ये वाला जो हमने पहले डाला था ये है, हम इसे निकाल लेंगे। इसको अच्छी प्रकार से कर लीजिए, बहुत तेज आंच मत कीजिएगा, नहीं तो गुलगुले आपके कच्चे रह जाएंगे अंदर से। इसे आप कभी भी बना सकती हैं जब आपका मन चाहे, जब आपका थोड़ा मीठा खाने का मन हो, ये तुरंत तैयार हो जाते हैं। ये हेल्दी भी हैं, बहुत ज़्यादा इसमें वो नहीं है कि आपने आटा का ही इस्तेमाल किया है। आटा अच्छा है, आटा में ज़्यादा फाइबर होता है, तो ये नुकसान भी नहीं करता इतना। हाँ, जिन लोगों को फ्राइड चीज़ से प्रॉब्लम है वे इसे अवॉइड कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये काफ़ी अच्छा स्नैक्स भी है एक तरह का, बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं। देखिए ये अब काफ़ी अच्छी तरह से ब्राउन हो गए हैं। बहुत ज़्यादा हमें एकदम डार्क ब्राउन नहीं करना है, इससे फिर थोड़ा जले जले का टेस्ट आ जाता है। ये इतना ही ठीक है। अब आप इसे निकाल लीजिए। देखिए कितने सॉफ्ट स्पंजी गुलगुले तैयार हुए हैं। आशा करती हूँ अब आपने अच्छी प्रकार से सीख लिया होगा कि गुलगुले किस प्रकार से बनाए जाते हैं। गुलगुले बनाने में केवल आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे आपको जो आटा में चीनी मिक्स करना है तो ये ध्यान रखना है कि उसमें गुठले ना पड़े। और अगर आप पीसी चीनी इस्तेमाल करेंगी तो और जल्दी बना सकेंगी। जैसे कभी सुबह हड़बड़ी होती है, बच्चों को टिफ़िन में देना है, तो आप पिसा हुआ चीनी लीजिए, उसको मिक्स कीजिए और उसे बना लीजिए। और जैसे ही आप सुबह उठिए, अगर आपको सुबह बनाना है, सुबह उठते ही सबसे पहले आप इसे खोल के रख दीजिए ताकि चीनी मिक्स हो जाए जल्दी, और आप जो आटा है वो भी थोड़ा सा फूल जाता है, तो गुलगुले और काफ़ी अच्छे सॉफ्ट और नरम बनते हैं, स्पंजी बनते हैं, क्योंकि हम इसमें कोई बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर नहीं इस्तेमाल करते हैं। तो ये काफ़ी हेल्दी रहता है, तो इसलिए थोड़ा सा 10 मिनट 20 मिनट पहले आप इसे भिगा दीजिए और तब बनाइए। देखिए आपके काफ़ी सॉफ्ट अच्छे गुलगुले बनेंगे। और अगले रेसिपी के साथ मैं जल्दी आपसे मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय।